लोग नेचुरल चीज़ों से इंस्पायर्ड होकर बहुत ही सुंदर और क्रिएटिव आर्टवर्क्स बना रहे हैं जो सोशल मीडिया पे बहुत ही वायरल हो रहे हैं। तो इसी ट्रेंड को देखते हुए हमारे स्टूडेंट्स ने सोचा व्हाई नॉट हम भी कुछ इतना ट्राई करें। सो हमने इंस्पिरेशन लिया ट्राइबल क्राफ्ट। नेचर में आसानी से मिलने वाले सीड्स, ट्विग एंड सिंपल थ्रेड्स का यूज करके बच्चों ने बेहद अट्रैक्टिव वॉल हैंगिंग्स तैयार की। इन वॉल हैंगिंग्स में कलरफुल बीड्स और हैंड पेंटेड डिजाइन ने उनकी क्रिएटिविटी को और भी हाईलाइट किया। This activity has boosted students' creativity. Such activities develop environmental awareness, self-reliance, and creative thinking in students. Thank you for watching. आजकल लोग